हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग एंड चैनल। आप सबको स्वागत है मेरी वीडियो में। गाइस चलते हैं आज मेले। मैं आपको दिखाता हूँ आज मेले का सीन। रथ यात्रा के बाद आपको मेले का सीन तो गाइस आप देख सकते हैं हम मेले के अंदर एंटर हो चुके हैं और आप देखिए कितनी भीड़ चल रही है और बस थोड़ी सी दूर है मेला और चलते हैं मेले की तरफ। तो आज देख सकते हैं हम आ चुके हैं मेले में और आप देखिए ये है मेले का नज़ारा। चलते हैं मेले के अंदर और देखते हैं अंदर क्या क्या है। और देख सकते हैं हम आ चुके हैं मेले के अंदर और देखते हैं हम मेला। ये गाइस देखिए ये बहुत खतरनाक झूला ये हो जाता है पूरा उलट पुलट। जेब में पैसे नीचे गिर जाते हैं, पैर ऊपर सर नीचे। ये देखिए पूरा घूम गया। हाय हाय और गाइस ये ब्रेक डांस झूला आप देख सकते हैं। इसमें तो गर्दन के इतने झटके लगते हैं कि कुछ कहने लगते हैं। ब्रेक डांस झूला समाप्त हुआ। वाह भैया चलते हैं आप बाहर की साइड। मैं आपको मेला दिखा चुका हूँ और अभी तो बार बार आपको दिखाता रहूँगा। वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें चैनल को। और सो गाइस को देखते हैं बाहर का भी सीन। तो गाइस हम मेले से बाहर आ चुके हैं और चलते हैं घर के साइड। और टाटा बाय बाय। ब्लॉग हमारा यहीं पे ख़त्म होता है। अब मिलते हैं अगले ब्लॉग में। तो गाइस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। बाय बाय गाइस।